नमस्कार मी स्नेहल बनकर मी मराठी चॅनल वर आपलं स्वागत आहे नजर टाकूयात आजच्या मुख्य घडामोडी सोबत एम आय चे कॅन्डिडेट श्री अनिश सोनके साहेब आहेत तर आपण यांना काही प्रश्न विचारणार आहेत मी मराठी मध्ये स्वागत डिसिजन लोकसभा चुनाव अपना हिस्सा लेने का तो क्या कारण काय आपण हे करून पाहून मैंने ये कारण देखा कि अब मैं पहला राष्ट्रवादी में था राष्ट्रवादी में जो फूट हो गई उसमें आधे लोग बीजेपी में चले गए अजीत दादा का गढ़ और माननीय हमारे शरद पवार साहब शिवसेना के साथ चले गए तो इसलिए दोनों भी पार्टी बीजेपी और शिवसेना ये जातिवाद पार्टी है पहले से इसके लिए हमने डिसीजन लिया कि अब इस कौन सी पार्टी नहीं बची क्योंकि सब शिवसेना दो शिवसेना हो गए दो राष्ट्रवादी हो गए इसके लिए हमने डिसीजन लिया कि सेकुलर पार्टी पार्टी में जाना सब की हमको दिखी उसके लिए मैंने दिया बहुत से लोग आरोप कर रहे हैं महाविकास आघाड़ी की तरफ से या फिर कांग्रेस की तरफ से लोग आरोप कर रहे हैं आपके ऊपर के ये कांग्रेस के वोट खाने के लिए और बीजेपी को फायदा पहुंचाने के लिए ये कदम उठाया हुआ है तो इसके बारे में आप क्या स्पष्टीकरण मुसलमान ने रुकना गुनाह है क्या मुसलमान रुके भी तो ऐसा बोलते बी टीम और मुसलमान नहीं रुके तो भी बोलते बेटी तुम अट्ठे चालीस सीट महाराष्ट्र में से एक भी मुसलमान लायक नहीं समझते आप तो हम हमने नहीं रुकना के पार्टी, ओवैसी साहब की पार्टी आज सत्तर साल की पार्टी है कोई नई पार्टी नहीं है ओवैसी साहब की और आइडियोलॉजी जो ओवैसी साहब की है ये सेकुलर पार्टी है दलित मुस्लिम मराठे सबको लेके चल रहे आज हमारे जलील भाई औरंगाबाद से जो आए आज चालीस साल का गढ़ता तो उधर शिवसेना का पर उसको उनको घिरा के दलित साहब आए आज दलित साहब के साथ हमारे मराठी बंधु दलित बंधु ये सब मिल के सब जात के धन समाज के अपने घर के डब्बे लेके आ रहे और पद यात्रा कर रहे तो हम भी जरूर वही धरती पे हम भी पुणे में चुन के आएंगे इनशाला और वैसे ही काम करेंगे हम सब जाति धर्मों को साथ मिलेगी मेन कौन कौन से पूना के मेन मुद्दे है जिस पर आप काम करना चाहेंगे फ्यूचर में मेन मुद्दे तो देखो पूना में सब में बड़ा मसला है तो ट्रैफिक का मसला बहुत बड़ा हो गया पूना शहर इतना बढ़ गया अभी पहला पांच लाख का शहर था अभी कर एक करोड़ का शहर हो गया ये पुना तो मैं ट्रैफिक के ऊपर ज्यादा जोर दूंगा रिंग रोड जो बचा इतने सालों से तीस साल से सुन रहे हम रिंग रोड होगा रिंग रोड होगा तो पहला मुद्दा वही लिखा मैं रिंग रोड का क्या रिंग रोड होना चाहिए फिर रोजगार का बहुत बड़ा मुद्दा है लोगों को जवान बच्चों को ग्रेजुएशन होके भी रोजगार नहीं मिला मैं जिधर जिधर जा रहा हूँ अभी सबके माँ बाप बोल रहे हैं कि हमारे बच्चों को काम नहीं है बच्चों को काम लगाओ तो उसके ऊपर सब में बड़ा मेरा फोकस रहेगा कि बच्चों को रोजगार कैसे देंगे जो आई पार्क अभी पुना से भाग रहे टैक्सीज की वजह से इसकी वजह से पुना से भाग रहे और चेन्नई जा रहे है नहीं क्या मद्रास तो उसके ऊपर सब में बड़ा जोर दूंगा मैं और बहुत बहुत काम है इधर पूना में नहीं क्या जो क्या किसी का ध्यान नहीं है खासदार एक बार चुनके चले गया तो अगले पांच साल को ही दिखता है ये आपको तो भी मालूम है और पूरे जो महाराष्ट्र पूना के लोग है सबको मालूम है तो आता नहीं वापस अभी सबसे बड़ा कॉम्पिटेटर आप किसको देखते हैं मुरलीधर मोहर या फिर धंगेकर या फिर वसंत ताते मोरे किसको आप अपना सबसे बड़ा कॉम्पिटेटर समझते हैं नहीं नहीं हमारा कॉम्पिटेटर तो बीजेपी है ना सब में बड़ा कॉम्पिटेटर बीजेपी हमारा सब में बड़ा जातिवाद एक नंबर पे बीजेपी और दूसरे नंबर पे तुम्हारी कांग्रेस पार्टी है दोनों का भी है, ए, सोच, सम, सोचना बीजेपी है, है भी और जस आपण बघितलं की एम आय एम चे जे खासदार उमेदवार आहेत श्री शोणके साहेब यांनी जो मुद्दा मांडलेला आहे की मुसलमान साठी कोणतीच पार्टी न्याय दिलेली न्याय देऊ शकलेला नाही म्हणून ते निवडणुकीच्या रिंगणात आलेले आहेत आणि आ, महत्वाचे जे मुद्दे आहेत रोजगार ट्रॅफिक या मुद्द्यावर त्यांचा फोकस राहील आणि मुख्य या इलेक्शनमध्ये बघायला गेलं तर मोदी साहेबांनी जो मुसलमानांवर एक टिप्पणी केलेली आहे ज्याच्यामुळे पूर्ण मुस्लिम समाज नाराज आहे याचाच फायदा कुठेतरी श्री सुनके यांना भेटणार आहे पुढे इलेक्शनमध्ये जनतेचा कौल कोणत्या बाजूने असेल हे पाहण्यासारखी गोष्ट आहे मी आजर कादरी मी मराठी पुणे यानंतर इथेच थांबूया ताज्या घडामोडींसाठी पाहत मी मराठी बातमी महाराष्ट्राची